हिचकी कभी खाते वक्त, कभी हंसते वक्त और कभी बिना वजह के आ जाती है। पर हिचकी आती क्यों है? जब हमारा डायफ्राम, जो लंग्स के नीचे की एक मसल है, अचानक से कुटता है तो हवा जोर से लंग्स में जाती है और हमारे वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाते हैं। तभी आती है वो हिचकी की आवाज़। हिचकी आमतौर पर तब आती है जब हम बहुत तेज़ी से खाना खाते हैं या मसालेदार चीज़ें खाते हैं या सोडा वाली ड्रिंक्स पीते हैं। उपाय सबके अपने अपने होते हैं, पर साइंस कहती है बस थोड़ा सब्र रखो। आपका हिचकी भगाने का क्या नुस्खा है? कमेंट्स में ज़रूर लिखें।